तो भाई ये कौन था? अरे यार, किशन ने और तुम्हारे प्यार ने दोनों ने पेट भर दिया। कैसा लगा टेस्ट? टेस्ट तो मुझे पता है कैसा है, अच्छा ही है। सो भाई से सो भाई पहली बार है। तो भाई आप तो खाओ। एकदम मस्त, दिल खुश कर दिया आपने। हाँ तो आफ्ताब भाई, जी भाई। यहीं झक मारा ना कि दूसरी जगह भी कैफे खुलना है कि नहीं? नहीं, अपने फ्रेंचाइजी भी देने वाले हो ऑल ओवर इंडिया में। क्या बात कर रहे हो गाइस, ये तो बहुत अच्छा है। देखो, हैशटैग लौड़े कैफे की फ्रेंचाइजी भी देने वाले आफ्ताब भाई, तो कैप्शन में इनका नंबर दिया हुआ है, इनसे कांटेक्ट करें और पूरी डिटेल। और जमालपुर में 4 तारीख को दूसरी एक ब्रांच भी ओपन हो रही है। अच्छा, तो उसकी ओपनिंग तो रखी होगी। ओपनिंग रखी। हाँ, कौन आ रहा है? मैं ही ना।